फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ। सर्दियाँ जाती हैं तो गर्म चीज़ें खाने से इतनी खुश्की हो जाती है, तो उस खुश्की से खराश खांसी उठती रहती है तो और बलगम जम जाती है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको रात को गर्म पानी में मिश्री उबालनी है। ये देखिए, मैंने धागे वाली मिश्री ली है। इसको मैंने अच्छी तरह काट लिया है। 1-2 कप पानी डाला था, आधे कप के करीब रह गया है। और इस पानी को अगर आप पिएंगे तो आपकी जो बलगम है वो बिल्कुल निकल जाएगी। और जिनको शुगर है वो मिश्री नहीं पी सकते, तो वो एक पान का पत्ता इसमें उबाल लेंगे और ऐसे ही काढ़ा बना के पिएंगे, आपकी खुश्क वाली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।